नमस्ते। मैं डॉक्टर पूजा गुंजर। आप सभी का मेरे चैनल श्री क्लिनिक होमियो में स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि कफ़ के दौरान आपको कौन सी चीज़ें खानी चाहिए और कौन सी चीज़ें आपको अवॉइड करनी चाहिए। तो आपको एक सॉफ्ट लाइट सा डाइट लेना है, जिसमें राइस ले सकते हैं, चपाती और फुल्का। ये आप किसी भी नॉन स्पाइसी सब्ज़ी के साथ ले सकते हो या फिर उबली हुई सब्जियों के साथ। आपको गर्म पानी, कॉफ़ी, टी या दूध लेना है दिन में 5 से 6 बार तक। और मीठे वाले फल खाने हैं, जैसे कि केला आ गया, पपीता, आम। अब आपको क्या चीज़ें नहीं खानी, तो आपको तली हुई चीज़ें नहीं खानी है, आपको नमकीन नहीं खाना है। पोटैटो के चिप्स आ गए, वड़ा आ गया, पकोड़े आ गए, ये सब आपको नहीं खाना है। और बाहर का खाना जैसे होटल का, रेस्टोरेंट का फूड, ढाबे का फूड, ये सब आपको नहीं खाना है। आपको ठंडा पानी नहीं पीना है, आइसक्रीम नहीं लेना है, कोल्ड ड्रिंक्स नहीं लेनी है, और फ्रिज में रखा हुआ खाना तो बिल्कुल नहीं खाना है। उसी साथ आपको खट्टे फल जो होते हैं वो भी नहीं खाने हैं, जैसे कि संतरी आ गई, ग्रेप्स आ गए, ये आपको नहीं खाना है। और इसी के साथ, जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, आपको बहुत सारी रेस्ट लेनी है और जल्दी ठीक होना है। थैंक यू। डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।